ये देखो, इसको सिर्फ 1 घंटे से एक ही घास खाया हुआ है, अभी तक वो खा ही रही है। इस लड़की को गौर से देखो, ये बहुत बदमाश लड़की है, ये बहुत बदमाश। ये देखो मुझसे झगड़ती भी है। ये देखो, अभी कोई ज़रूरत है क्या चेयर हिलाने की?